welcome back to my channel ironystar. So these are your shoutouts named, so please subscribe my channel and hit the bell icon also. So today we are making the very easy and amazing slime. So वीडियो को वॉच करने के लिए सबसे पहले आप सभी लोग जो भी चैनल पर न्यू आए हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें. So let's get started. So today we have to take this bowl and this fevicol. तो आप यहाँ पर कोई भी फेविकॉल ले सकते हैं. मैंने यहाँ पर दूसरी कंपनी का फेविकॉल लिया, आप फेविकॉल ओरिजिनल वाला ले लीजिएगा. एंड हमें यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आज फेविकॉल लेना है, बिकॉज आज हम लोग बहुत ही ज़्यादा फ्लफी स्लाइम बनाने वाले हैं. तो उसके लिए हमें ज़्यादा अमाउंट में फेविकॉल चाहिए. आप लोगों ने फेविकॉल की कंसिस्टेंसी देख ही ली, ये बहुत ज़्यादा थिक है. तो अब हमें इसमें यहाँ पर वाटर डालना है. थोड़ा सा इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी लिक्विड करनी है हमें, तो हम यहाँ पर वाटर डालेंगे. एंड वाटर एंड फेविकॉल को हमें दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है. ये हो चुका है अच्छे से मिक्स. एंड नाउ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इज अवर शेविंग फोम. सो टुडे वी आर यूजिंग द शेविंग फोम, जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ा ही है. सो जिलेट शेविंग फोम मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ. एंड इसका भी हम आज यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी लेंगे, जिससे हमारा जो आज का स्लाइम है वो बिल्कुल अच्छा सा बने. Now we have to mix this shaving foam with this fevicol liquid properly. तो अच्छे से हमें इसे मिक्स अप कर लेना है. It's time to activate. Let's add activator here. I'm adding the homemade activator. तो मैंने यहाँ पर homemade activator मिक्स किया है. homemade activator का जो प्लेलिस्ट की आपको प्लेलिस्ट में जाइए और homemade activator की बहुत सारी रेसिपीज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी. रेगुलर हमें यहाँ पर मिक्स करते जाना है एक्टिवेटर, जब तक हमारा स्लाइम रेडी नहीं हो जाता है.
इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो हमें इसमें एक्टिवेटर डाल करके अच्छे से मिक्स करते रहना है जब तक हमारा ये रेडी नहीं हो जाता है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, मुझे इसे लगभग प्रिपेयर करने में 10 मिनट्स लग गए थे। 5 to 10 मिनट्स आप कह सकते हैं। किसी का 5 मिनट्स में भी बन जाएगा। तो ये मेरा रेडी हो गया है। तो देखिए ये कितना अच्छा फ्लफी सा बन करके रेडी हुआ है। तो अभी हमें इसे एक अच्छे से बॉल की तरह बना लेना है। ओके, तो इसे हम अच्छे से एक बॉल की तरह बना लेंगे एंड हम एक बाउल में इसे पुट कर देंगे। तरीके का बना लीजिए एंड बाउल में रख दीजिए। It's time to color our slime in new way and enjoy our slime. So let's play with it. If you all like this video then please subscribe my channel, hit the bell icon and वीडियो को शेयर करना मत भूलेगा और नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा।